बसमिल्लरिम पाशा टी वी की जानब से मैं हूँ नुमान पाशा असल उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताल के फजल करम से आप तमाम हजरात खैर वाफियत से होंगे तो जी मनाजिर हैं इस वक्त आपके सामने गला मंडी अलीपुर चट्ठा के माशा देख लें आज माल की आमद गुजत पाँच छः दिनों की नस्बत काफ़ी बेहतर है और अभी भी आप सामने गले में देख रहे हैं कि ट्रालियाँ आ रही हैं और उतर रही हैं तो माल की आमद आज काफ़ी बेहतर हुई है क्योंकि अब जो ज़मीनें गिली थी वो भी कुछक हो गई हैं नहीं और नहीं कटाइयाँ जो हैं वो है। बकायदा शुरू हो चुकी हैं तो चलें जी बिना वक़्त जाया कि ये सबसे पहले आज हम शुरू करेंगे सुपरी मुंजी से ये देख लें जी सुपरी मुंजी जी सुप्रिया आपको और भी दिखा देते हैं फिर इसका रेट बताते हैं ये देखें जी सूपरी मुंजी है जी माशाल्लाह बड़ी बड़ी अच्छी मुंजियाँ जो हैं वो आई हुई हैं तो सुपरी मुंजी जो है आज इसका जो रेट है वो तेतीस सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार छः सौ रुपया फ़ी मंथ तक इसका टॉप का रेट है छत्तीस सौ रुपया टॉप का रेट है सुपरी मुंजी का अगर मुंजी नरम होगी तो ज़ाहरी सी बात है उसका रेट भी नरम ही होगा उसके अलावा हमारे पास जी आमद है पंद्रह जीरो नौ की पंद्रह जीरो नौ के बाद हमारे पास लाल छियासी भी है लाल छियासी के बाद हमारे पास कायनात ग्यारह इक्कीस है और कायनात सतारह अठारह है तो वो मुझे अभी आपको दिखाते हैं ये मेरा ख़्याल जी ये पंद्रह जीरो नौ तो नहीं लगती ठहरे जी मैं आपको क्लियर कट दे रहा पंद्रह जीरो ये देखें जी पंद्रह ज़ीरो नौ ये देखें, यह देखें। यहाँ पर देखें माशाल्लाह जी बहुत ही बेहतरीन किस्म का माल है शाइनिंग वाला है पला हुआ दाना है साफ़ सुथरा है तो पंद्रह ज़ीरो नौ को आज हम काउंट करेंगे तीन हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर चार हज़ार तीन सौ रुपये तक तीन हजार आठ सौ रुपये से लेकर चार हज़ार तीन सौ रुपया फ़ी मंथ तक पंद्रह ज़ीरो नौ का आज का जो गला मंडी अलीपुर चट्ठा का रेट है वो चल रहा है उसके बाद जनाब हम आपको कई मेरे दोस्त कहते हैं जी आप हमें नरम माल भी दिखाएं तो नरम माल ये देखें जी ये इंडिया है कायनात लेकिन इसमें ना जी पल्लर बहुत ज़्यादा है ये देखें पल्लर बहुत ज़्यादा पल्लर है और ये जो डेयरी है इस डेयरी के मुतल आपको बता दूं दूँगी मेरे ख्याल तीन हज़ार नौ सौ रुपये के राउंड अबाउट जो है दे दे ये सेल हुई है तो आपको दिखाते हैं जी पहले हम लाल छियासी लाल छियासी के बाद आपको हम दूसरी आइटम जो हैं वो दिखाएंगे ये देखें जी माशाल्लाह बड़ी बड़ी खूबसूरत मुंजियाँ हैं और ये भी मेरा ख्याल लाल छियासी है जी ये भी देखें बड़े बड़े खुशक माल हैं जी लाल छियासी ये देखें तो लाल छियासी के अगर रेट की बात की जाए तो जनाब तीन हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर चार हज़ार दो सौ रुपये तक लाल छियासी जो है ये चल रही है तीन हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर चार हज़ार दो सौ रुपये तक कल की नत इसका रेट थोड़ा सा आज बेहतर है परसों भी मेरे ख्याल बयालीस सौ रुपये तक जा रहा था सिर्फ कल ही इसका रेट थोड़ा सा मंदा था लाल छियासी का लाल छियासी के बाद जी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कायनात ग्यारह इक्कीस ये देखना जी ये आज पहली डेयरी है जी ग्यारह इक्कीस की हमारी मंडी में ये देखिए ये जी कायनात ग्यारह इक्कीस ये अच्छी तरह आप देख लें माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत माल है और तकरीबन साढ़े चौतालीस सौ रुपया चार हज़ार चार सौ पचास रुपया फ़ी मन जो है इसकी बोली हुई है उसके अलावा जी हमारे पास है आज सतारा अठारह मैं आपको सतारा अठारह दिखाता हूँ जी सतारा अठारह ये देखें ये है जी सतारा अठारह ये देख लो डेरी ठीक ही है इसमें से कच्चे दाने की शिकायत है थोड़ी सी टोटी की शिकायत है ये देख लें आपको मुंजी की डेरी के ऊपर टोटी भी जो है ये नज़र आ रही होगी तो सतारा अठारह जो है आज इसका जो टॉप का हमारे पास रेट गया है वो चार हजार चार सौ पचहत्तर रुपये फ़ी मन यानी कि पौने पैंतालीस सौ रुपया फ़ी मन हमारे पास जो है सतारा अठारह का आज का रेट गया है डेयरियाँ आई भी यही हैं और इनका रेट भी आज यही हुआ इसलिए आज इसका मैं कम से कम आपको रेट अभी नहीं बता सकता उसके बाद जरा बात करेंगे चनाव की तो चनाव और हाईब्रेड ये दो आइटम्स आज बिल्कुल भी नहीं आई तो इन दोनों आइटम्स का आज का रेट जो है वो आपको बताने से मैं कासिर हूँ उसके अलावा कई मेरे एक दोस्तों ने मुझसे कल और परसों ये कहा है कि भाई आप सतारह अठारह की हमें एवरेज बता दें तो भाई आज से तीन चार दिन पहले सतारह अठारह आके सेल हुई थी वो उसका जो एवरेज थी फ़ी एकड़ वो बत्तीस बोरियाँ पैंसठ के जी की बत्तीस बोरियाँ फ़ी एकड़ जो है वो निकली थी उसके अलावा कल मेरे पास खुद एक डेरी आई थी वो तकरीबन अट्ठाईस बोरियाँ फ़ी एकड़ एवरेज थी तो ये थोड़ी सी सूरत हाल चल रही है तो अभी जब प्रॉपर तरीके से मुंजी जो है सतारह अठारह या ग्यारह इक्कीस वगैरह जो है शुरू होगी तब इंशाल्लाह आपको इसकी प्रॉपर जो एवरेज है फ़ी एकड़ वो मैं बताऊंगा तो ये थी आज की एक छोटी सी काविश उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए उसके अलावा जो मेरे दोस्त मेरे चैनल पाशा टीवी पर अभी नए आए हैं काइंडली वो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके दुआओं में याद रखिएगा कल तक के लिए इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज़